अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक माय वीडियो। ये जनरेटर है कुमिंस का। इसमें प्रॉब्लम है कि स्टार्ट नहीं हो रहा है। एक गवर्नर लगा हुआ है इसमें। जनरेटर पे मैंने काम किया है, इसका फॉल्ट ट्रेस करके फिर वीडियो बना रहा हूँ। ये इसका कंट्रोलर है सामने AVR, और ये इसकी है डिप्सी कंट्रोलर। जनरेटर में मसला ये था कि इसके मेन वोल्टेज नहीं आ रहे थे डिप्सी के पावर के। अभी अल्हम्दुलिल्लाह जनरेटर ठीक हो गया। ये पकड़ी गया। ये चीज़ें भी लगी अर्थिंग। ऐसे कटर देंगे। अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह ये जनरेटर अभी ओके हो गया है। इस पे लोड डाल रहे हैं। जनरेटर की वायरिंग का इशू था, इंडक्सी का इशू था। जनरेटर में वायरिंग का इशू था, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो गया। कुमिंस का इंजन है। एक इसी कंपनी का जनरेटर है सोहा कैम में। अगर किसी किस्म का मसला हो आपके जनरेटर में तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। किसी भी कंपनी का जनरेटर हो हम इंशाल्लाह ओके करके देंगे। जनरेटर में मसला था कि स्टार्टिंग नहीं हो रही थी। अभी अल्हम्दुलिल्लाह जनरेटर स्टार्ट हो गया है, सही काम कर रहा है। ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़।